आप यहाँ पर डायनासोर देख सकते हो। बहुत सारे मतलब यहाँ पर खूबसूरती भी बहुत ही अच्छी है और इसको बहुत ही सुंदर बनाया गया है। तो दोस्तों आपको एक बार यहाँ पर ज़रूर आना चाहिए और यहाँ पर आकर आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। Thank you.